أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين معزز علماء کرام احباب جماعت و جمعیت معزز شرکاء اجلاس خواتین اسلام اور پیارے بچوں الحمدللہ یہ میرے لیے اور آپ تمام کے لیے بڑی خوشی کا موقع ہے کہ ہم تمام آج رام کپم کے اس بڑے میدان میں قرآن و حدیث کے حوالے سے کچھ باتیں سننے سیکھنے اور پھر اس پہ عمل کرنے اور پھر اس کی دعوت و تبلیغ کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں تو آپ یہاں پر جو تشریف لائے ہیں اور آپ یہاں پہ جو جم کے بیٹھے ہیں تو بس یہاں پہ آپ کا بیٹھنا بس ایسے نہیں ایسے سمجھیے کہ آپ یہاں پہ جو جمع ہو کر بیٹھے ہیں تو چار قسم کے انعامات سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نواز دیا ہے کتنے انعامات سے چار قسم کے انعامات سے اللہ نے آپ کو نواز دیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آپ کے سامنے پڑھ کے سناؤں گا تو کوشش کیجئے کہ اس پروگرام کی ابتدا میں جیسے آپ یہاں پہ بیٹھیں تو انتہا تک یعنی اختتام مجلس تک انشاءاللہ اسی طریقے سے بیٹھیں گے انشاءاللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل ہم یہاں پہ کس لیے جمع ہوئے ہیں قرآن و حدیث کی بات سننے کے لیے ہے یا نہیں کس کے لیے جمع ہوئے ہیں بولو کس کے لیے جمع ہوئے ہیں قرآن اور حدیث کی باتیں سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں اللہ کا ذکر اللہ کا کلام سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے چار انعامات دیے جاتے ہیں پہلا انعام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا إِلَّا حَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةِ اللہ کے جو معزز فرشتے ہوتے ہیں ہمارے گھیر لیتے ہیں فرشتے اللہ کے معزز فرشتے ایسی مجلسوں کے پاس گھیرا کر لیتے ہیں آ کے بیٹھ جاتے ہیں پہلی چیز اور دوسرا انعام وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةِ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک رحمت ایک سکون ایک اطمینان ہم پہ نازل کرتا ہے دو چیزیں اور تیسری چیز وَنَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةِ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے سکون نازل ہوتا ہے اور چوتھا انعام جو ہمیں مل رہا ہے وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جو اس کے معزز فرشتے ہیں ہمارا ذکر یعنی جو ہم یہاں پہ جمع ہو کے بیٹھے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے معزز فرشتوں کے پاس ہمارا ذکر کرے گا اللہ اکبر کتنی بڑی بات ہے تو اس سے بتانا یہ مقصود ہے کہ جس طریقے سے آپ یہاں پہ جمع ہوئے ہیں تو کوشش کیجئے کہ انشاءاللہ اختتام مجلس تک پروگرام کے اختتام تک انشاءاللہ اسی طریقے سے اسی اطمینان کے ساتھ بیٹھیں گے انشاءاللہ دیکھیں میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ اور اس سے بہترین بات کیا ہو سکتی ہے اور اس سے بہترین بات کس کی ہو سکتی ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب بلائے جو لوگوں کو اور جو انسانیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب بلائے وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ اور کہے کہ میں مسلمانوں میں سے ہوں دیکھیں آج اس پروگرام کے انعقاد کا اہم مقصد دعوت اللہ ہے یعنی توحید کی امانت جو میرے اور آپ کے سینوں میں ہے اس توحید کی امانت کو اس توحید کے پیغام کو برادران وطن تک پھیلانا برادران وطن تک اس بات کو پہنچانا یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے اور آج کے پروگرام کا اصل مقصد بھی یہی ہے
देखिए दुनिया के अंदर बहुत सारे अंबिया किराम तशरीफ लाए तो तमाम अंबिया का मकसद यही था कि अल्लाह तबारक व ताला के साथ जो कौम शिर्क करती, जो लोग गलत रास्ते पे थे, तो अल्लाह तबारक व ताला ने लोगों की हिदायत के लिए अंबिया को वक्तन फवक्तन भेजता रहा और फिर उनकी हिदायत के लिए, उनकी रहनुमाई के लिए अल्लाह ने किताबों को नाजिल किया। और जैसे मैं और आप जानते हैं कि हमारी यानी जो आखिरी किताब है कलामुल्लाह है, कुरान मजीद है, यह आखिरी किताब है। अल्लाह तबारक व ताला की जानिब से यह आखिरी पैगाम है और ये क़ियामत तक आने वाले हर आदमी के लिए हिदायत की किताब है। दुनिया के अंदर जितने भी अंबिया किराम तशरीफ़ लाए उन तमाम का मकसद यही था कि तौहीद की अमानत, कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी अल्लाह तबारक व ताला की वहदानियत की तालीम देना, लोगों को शिर्क से रोकना, ये हर अंबिया का अंबिया की दावत थी और ये अंबियाई मिशन था। अब देखिए अंबिया का नुजूल तो होने वाला नहीं, मेरा और आपका ये ईमान और अकीदा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी और रसूल हैं, इसके बाद कोई नबी और रसूल आने वाला नहीं। लेकिन इसके बाद ये जिम्मेदारी मेरे और आपके कंधों पे है। देखिए दावत इल्लाह का जो काम करने का काम करना है, सिर्फ उलमा का काम नहीं, ये सिर्फ दुआत का काम नहीं, ये सिर्फ मदारिस में पढ़ने और पढ़ाने वालों का नाम नहीं, ये काम हर आदमी का है। इस काम की जिम्मेदारी मेरी भी है और आप तमाम की भी। क्यों? कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया कुंतुम खैर उम्मा, अल्लाह ने कहा कुंतुम खैर उम्मा, तुम सबसे बेहतरीन उम्मत हो। काम क्या है? तअमुरूना बिल मारूफ, लोगों को भलाई का हुक्म देना, वतनहौना अनिल मुनकर, और बुराइयों से रोकना, ये हमारा काम है। तो देखिए अगर हम ये काम नहीं करेंगे, दावत इल्लाह का काम नहीं करेंगे, तौहीद की जो अमानत हमारे सीनों में छुपी हुई है अगर हम इसको दूसरों तक नहीं पहुंचाएंगे तो हम खैर उम्मत कहलाने के लायक नहीं। अल्लाह ने क्या कहा कुंतुम खैर उम्मा, इससे पहले जितनी उम्मतें गुजर चुकी उन तमाम उम्मतों को छोड़कर अल्लाह ने कहा कुंतुम खैर उम्मा, तुम सबसे बेहतरीन उम्मत हो। अगर तुम दावत का काम करोगे, लोगों को तौहीद की दावत दोगे, लोगों को दूसरों की इबादत से, गैरुल्लाह की इबादत से निकाल के एक अल्लाह तबारक व ताला की इबादत की जानिब बुलाओगे, जो लोग गैरुल्लाह के पास जाके अपनी पेशानियों को टेक देते हैं, मुश्किल के वक्त अल्लाह के अलावा दूसरों के सामने हाथ उठाते हैं, ऐसे लोगों को इलाह वाहिद की जानिब दावत देना, ये अंबियाई मिशन है। ये जिम्मेदारी मेरे और आपके कंधों पे, अगर हम ये काम करेंगे तो हम खैर उम्मत कहलाएंगे, अगर हम ये काम नहीं करेंगे तो अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक हम खैर उम्मत हरगिज नहीं कहला सकते। और दूसरी चीज जो सबसे अहम है वो दावत इल्लाह के मैदान में हिकमत को अपनाना बहुत जरूरी है। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया उदउ इला सबील रब्बिक बिल हिकमत वल मौइज़तिल हसनति वजादिलहुम बिल हसन। इस आयत करीमा के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने ये बात बताई कि दावत व तबलीग का जो काम है इसके अंदर जो सबसे अहम चीज, जो बुनियादी चीज है वो इल्म का होना जरूरी है। बगैर इल्म के दावत का काम नहीं होता, सिर्फ जोश से जज्बे से काम नहीं चलता, बल्कि इल्म का हासिल करना ये हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिम, और खुसूसन दावत व तबलीग के मैदान में जो सबसे अहम चीज़ है वो इल्म का हासिल करना है। और दूसरी चीज़ एक दाई के लिए ज़रूरी है कि वो हिकमत को अपनाए। एक वाकया सुनी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस हिकमत के साथ लोगों को बुराई से रोकते थे, गलत काम से रोकते थे। एक नौजवान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आता है, आकर जिना की इजाज़त मांगी, नऊज़ बिल्लाह कबीरा गुनाह है, कबीरा गुनाह है, आके जिना की इजाजत मांगी, अल्लाह के नबी मुझे जिना की इजाजत दीजिए। सहाबा गुस्सा हो गए, नबी बैठे हैं, नबी के सामने जिना की इजाजत मांगते हो, शर्म नहीं आती? उस जगह पे मैं और आप होते तो क्या करते, मार देते उसको, जान से ही मार देते। लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज देखिए, अल्लाह अकबर। यही एक दाई के लिए जरूरी है कि वो हिकमत को अपनाए, हिकमत व बसीरत के साथ काम करे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस नौजवान को अपने करीब बुलाया, बिठा के कहा कि जिस काम की तूने मुझसे इजाज़त मांगी
अगर ये काम कोई तेरी माँ के साथ करे तो तुझको पसंद आएगा। कहा वो गुस्सा हो गया, मेरी माँ के साथ कोई क्यों गलत काम करेगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिसके लिए तू इजाजत मांग रहा है वो भी किसी की माँ हो सकती है। फिर उससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि अगर कोई तेरी बहन के साथ या तेरी बेटी के साथ अगर कोई गलत हरकत की इजाजत मांगता तो गुस्सा हो गया कि कोई क्यों ऐसा करेगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो भी किसी की बेटी होगी, वो भी किसी की बहन होगी। तो देखिए हमारे मुआशरे और समाज में ऐसे बहुत सारे लोग मिलते हैं जिन्हें हम हिकमत और दानाई के साथ दावत और तबलीग का काम करना ये हमारी जिम्मेदारी बन जाती है। और इसी तरीके से देखिए हिकमत के साथ साथ नरमी होना चाहिए एक दाई की जुबान में, यानी जब तौहीद का पैगाम हम अपने गैर मुस्लिम भाइयों तक बरादरान वतन तक पहुँचाते हैं तो हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम हमारी जुबान को हमारे लहजे को नरम रखें। फिरौन जैसे जालिम बादशाह को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने कहा फकूला लहू खौलल लयीना, जब फिरौन के पास जाओ तो फिरौन के पास नरमी के साथ बात करो। अल्लाह अकबर। फिरौन जालिम बादशाह, जाबिर बादशाह जुल्म करने वाला, जब दावत और तबलीग की बात आई तो अल्लाह ने कहा फकूला लहू खौलल लयीना, जब तुम फिरौन के पास जाओ तो अपनी जुबान को नरम रखो। तो एक दाई के लिए जरूरी है कि वो इल्म व बसीरत के साथ हिकमत के साथ जब वो सामने वाले को तौहीद का पैगाम पहुंचा रहा है, अपने दिल के अंदर जो तौहीद है, तौहीद की जो अमानत है, जब हम दूसरों के सामने पहुंचा रहे हैं तो हमारा लहजा नर्म होना चाहिए। इसी तरीके से देखिए अगर हम ये काम नहीं करेंगे, तौहीद की जो अमानत मेरे और आपके सीने में है, अगर हम इस काम को नहीं करेंगे तो दुनिया में अजाब तो है ही लेकिन आखिरत में भी दर्दनाक अजाब है। अगर किसी के घर में आग लग जाए, अगर हम समझिए एक मिसाल के तौर पे हम वहाँ पे मौजूद हैं तो हम खुद वहाँ से निकल जाएंगे, फिर दूसरों को भी बचाने की कोशिश करें। जो घर में बेचारी औरतें होती हैं, माजूर बच्चे होते हैं, लाजमी तौर पे उनको भी बचाएंगे ना। तो यही मसला है, जहन्नम की आग से सिर्फ अपने आप को बचाना नहीं बल्कि हमारे बरादरान वतन ऐसे हैं जो तौहीद से ना आशना है, अल्लाह तबारक व ताला की के तआरुफ से वो ना आशना है, अल्लाह तबारक व ताला का तआरुफ उन तक करवाना ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है लतअमुरुन्ना बिलमारूफ वलतन्हाउन्ना अनिल मुनकर, तुम जरूर बजरूर भलाई का हुक्म देते रहो और बुराई से रोकते रहोगे, यानी दावत इल्लाह का काम करते रहोगे। अगर नहीं करोगे तो क्या होगा, सल्लतल्लाहु अलैकुम शिरारकुम, बुरे बादशाह बुरे जानशीन तुम पे मुसल्लत कर दिए जाएंगे। सुम्मा यदउ खियारकुम, फिर तुम्हारे अंदर जो नेक लोग हैं वो लंबी लंबी चौड़ी चौड़ी दुआएं करेंगे, फला युस्तजाबु लकुम, उस वक्त तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं की जाएंगी। आज हालात हम देखते हैं कि मुसलमानों के लिए हम अपने लिए कितनी दुआएं करते हैं, दुनिया के कोने कोने में हमारे लिए दुआएं होती, दुआएं क्यों कबूल नहीं हो रही। वजह यही कि दावत व तबलीग यानी तौहीद की जो अमानत हमारे सीनों में है ये सिर्फ अपने आप को हमने इसको छुपा रखा है, और अल्लाह की नज़र में सबसे बड़े जालिम क़ियामत के दिन हम होंगे कि जब हम तौहीद की अमानत दूसरों तक नहीं पहुँचाएँगे। वमन अज़लमु मिम्मन कतम शहादतन इंदहू मिनल्लाह, और उससे बड़ा जालिम कौन हो सकता है कि तौहीद की अमानत को कलिमा शहादत को अपने दिल के अंदर छुपाए रखे और दूसरों तक अगर हम नहीं पहुंचाएंगे तो अल्लाह की नज़र में सबसे बड़े जालिम मैं और आप ठहरेंगे। अल्लाह अकबर। तो हमारे लिए ज़रूरी है, मेरे लिए ज़रूरी है, आपके लिए ज़रूरी है कि हम हमारे दिलों के अंदर तौहीद की जो अमानत है इसे बरादरान वतन तक हमारे गैर मुस्लिम भाइयों तक पहुँचाना मेरी और आपकी ज़िम्मेदारी है। अल्हम्दुलिल्लाह इस बड़े मजमू में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, इस बड़ी मजलिस में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने हज उमरा किया होगा, तो वहाँ पे आपने जन्नत जन्नतुल बखी कहते हैं, जन्नतुल बखी नहीं बखीउल गरकत, यानी जहाँ पे सहाबा की खबरें, तो मालूम होना चाहिए कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबा दिया हज्जतुल विदा जिसे कहते हैं, तो उस वक्त सहाबा की तादाद कितनी थी, 1 लाख से ज़ायद, बाज़ रिवायत में 1,24,000, 1,40,000 के करीब करीब तक रिवायत में बताया गया कि इतनी बड़ी तादाद थी। अब सहाबा कहाँ थे, वहीं पे थे, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि जो
बकीउल गरकद है जहां पे सहाबा मदफून है, तो वहां पे कितने सहाबा की खबरें? सिर्फ बताया जाता है कि सिर्फ 10,000 सहाबा की खबरें हैं। तो दूसरे सहाबा कहां गए? इतनी बड़ी तादाद कहां गई? बस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस सुनी थी, बल्लिगू अन्नी वलो आया, तौहीद की जो अमानत है, यानी मुझसे तुमने जो बात भी सुनी, जो लोग यहां पे मौजूद नहीं उन लोगों को सुनाना मौजूद लोगों की जिम्मेदारी है, जो लोग हाजिर हैं उनकी जिम्मेदारी है, कि जो लोग गैर हाजिर हैं जो नहीं उन तक पहुंचाना तुम्हारी जिम्मेदारी है। बस ये सुनना था कि पूरी दुनिया के कोने कोने में फैल गए, और सहाबा ने उनके पास जो तौहीद का पैगाम था, अल्लाह का तारुफ, उन्होंने दुनिया तक पहुंचाया। और देखिए, जरूरी नहीं, एक दाई को हमेशा ये सोचना चाहिए कि हम जो काम कर रहे हैं वो खालिसतन लिवजहिल्लाह होना चाहिए, और दाई को कभी मायूस नहीं होना चाहिए कि दावत और तबलीग के काम में मायूसी हरगिज नहीं आना चाहिए कि मैं लोगों को बुलाता हूं लेकिन लोग मेरी बात नहीं सुनते, मैं लोगों को बुलाता हूं लोग मेरी बात नहीं मानते, ये मायूस नहीं होना चाहिए। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि क़ियामत के लोग बाज ऐसे अंबिया होंगे जिनके साथ सिर्फ कुछ लोग होंगे, कुछ ऐसे नबी होंगे जिनके पास सिर्फ 5 लोग होंगे, यानी उनकी दावत पे सिर्फ 5 ही लोगों ने कबूल किया था, और कुछ ऐसे नबी होंगे जिनके पास कोई आदमी होगा ही नहीं। हमारी जिम्मेदारी है कि हम दावत और तबलीग के काम को पहुँचा देंगे, लेकिन हिदायत देना अल्लाह का काम है। हमारी जिम्मेदारी हम करेंगे, लेकिन लोगों को हिदायत देना ये अल्लाह तबारक व ताला की जिम्मेदारी है। और इसी तरीके से एक अहम चीज़ ये कि दावत और तबलीग के सिलसिले में ये ऐसा काम है, देखिए कुछ इबादतें हैं जो वक्त के साथ ख़ास हैं, जैसे नमाज़ें वक्त के साथ ख़ास हैं, रमज़ान के रोज़े वक्त के साथ ख़ास हैं, हज है हज के साथ, मतलब अय्याम हज के साथ ख़ास है, लेकिन दावत इल्लाह का काम ये ऐसा काम है जिसके लिए कोई वक्त नहीं। खाल रब्बी इन्नी दाऊतु खौमी लैलन व नहारा, अल्लाहु अकबर। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दावत को देखी पढ़ी, ऐ अल्लाह मैं मेरी कौम को दिन रात बुलाता था, दिन रात बुलाता था। आज हम अल्लाह की तरफ लोगों को कब बुला रहे हैं? हम खुद इस्लाम की तालीमात पर अमल नहीं कर रहे हैं। तो एक मुसलमान की जिम्मेदारी है कि दावत इल्लाह के मैदान में जब उतरें तो मायूसी से अपने आप को दूर रखें। और देखिए, मिसाल के तौर पे समझ लीजिए, मैं यहाँ पे खड़े होकर आपको खिताब कर रहा हूँ, कुरान और हदीस की कुछ बातें दावत इल्लाह के हवाले से आपको पेश कर रहा हूँ। ऐसे वक्त में अगर आप अपने कानों में अगर उंगलियाँ रख लें तो मुझे कितना गुस्सा आएगा, आएगा या नहीं? मैं कुछ कुरान और हदीस की बातें कर रहा हूँ, लेकिन आप हैं कि नहीं बस कानों में उंगलियाँ रख के बैठ गए, सुनना नहीं चाहते, तो मुझे कितना गुस्सा आएगा। ये उस्ताद क्लास में पढ़ा रहे हैं और शागिर्द जो सामने बैठे हुए हैं अगर वो कान में उंगलियां रख लेंगे तो उस्ताद को गुस्सा आएगा या नहीं? ज़रूर आएगा। मैं बताना इस वाकई से, इस आयत करीमा के हवाले से बताना चाहता हूँ कि एक दाई को कभी मायूस नहीं होना चाहिए, हमारा काम बस करते रहना है, हिदायत देना अल्लाह की जिम्मेदारी है। कुल्लमा दाऊतुहुम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के हवाले से कुरान मजीद में अल्लाह ने जिक्र किया, कुल्लमा दाऊतुहुम लितगफिर लहुम जालू असाबिअहुम फी आज़ानिहिम वस्तगशौ सियाबहुम वअसरू वस्तकबरू इस्तिकबारा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जब उनकी कौम को दावत देते थे तो कौम के लोग कानों में उंगलियाँ रख लेते थे, अल्लाहु अकबर। एक नबी पे क्या गुजरती होगी कि लोगों को जहन्नम से बचाने की फिक्र कर रहा है और लोग हैं कि अपने आप को जहन्नम के हवाले करते जा रहे हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मेरे लिए और आपके लिए पैगाम है। जब वो अनजिर अशीरतकल अक़रबीन आयत करीमा नाजिल हुई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत का काम के लिए तैयार हो गए, लोगों को जमा किया, कबीले वालों को जमा किया और दावत व तबलीग का काम शुरू कर दिया। देखिए, तौहीद की अमानत मेरे और आपके सीने में, हम जानते हैं, लेकिन जानने के बावजूद अगर हम इस काम को नहीं करेंगे तो याद रखिए अल्लाह तबारक व तआला की नज़र में सबसे बड़े जालिम हम ही होंगे। और इसका फ़ायदा क्या है, दावत व तबलीग का फ़ायदा क्या है? एक चीज़ बता कि मेरा वक्त भी ख़त्म हो रहा है, बता कि मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान और हदीस की रोशनी में अगर हम मुताला करेंगे तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, लअन यहदी अल्लाह बिका रजुलन वाहिदन खैरुल लक मिन हुमुरिन नाम, कि अगर हमारी वजह से अगर एक आदमी भी सही रास्ते पर आ जाए
शिर्क को छोड़कर तौहीद को अपना ले, झूठ को छोड़कर सच को अपना ले, बुराई को छोड़ के नेकी को अपना ले, तो ये हमारे लिए सुर्ख ऊंट से भी ज़्यादा बेहतर होगा और आखिरत में ये चीज़ मेरे लिए और आपके लिए नजात के लिए काफ़ी हो जाएगी इंशाल्लाह। तो तौहीद की जो अमानत मेरे और आपके सीने में है, बरादराने वतन तक, गैर मुस्लिमों तक पहुँचाएँगे इंशाल्लाह। जी आवाज़ नहीं आ रही, क्यों? तौहीद का काम मतलब दावत का काम करने के लिए तैयार नहीं है जी? ज़ोर से, बिल्कुल। तौहीद की जो अमानत मेरे में है, तौहीद की अमानत जो आपके सीने में है, ये मेरी भी जिम्मेदारी है, ये आपकी भी जिम्मेदारी है कि तौहीद के इस पैगाम को खुसूसन पूरी दुनिया के अंदर, लेकिन ख़ास तौर पे जो हम हिंदुस्तान में रहते हैं, यहाँ के जो बरादरान वतन हैं, इन तक तौहीद का पैगाम पहुँचाना मेरी भी जिम्मेदारी है और आपकी भी जिम्मेदारी है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला तौहीद की जो अमानत मेरे और आपके सीनों में है, खालिसतन लिवजहिल्लाह, इखलासुलिल्लाहियत के साथ इस काम को मरते दम तक करने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो लोग यहाँ पे दूर दराज से सफ़र करके इस प्रोग्राम में शिरकत किए हैं, अल्लाह तबारक व ताला उनके आने को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला इस प्रोग्राम को बहुसन खूबी इख्तिताम तक पहुँचाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला जब तक हमें इस दुनिया में रखे, हालत ईमान और इस्लाम पर रखे, और मरते दम तक दावत इल्लाह का काम इखलासुलिल्लाहियत के साथ करते रहने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।